गाइस मेरा नाम है वरुण शर्मा फनी चैनल में तुम्हारा स्वागत है। तो गाइस आज मैं बता दूँ अबाउट ट्रेन। गाइस ये है हमारा पार्ट 2। देखो अभी तो बारिश हो रही है, ये देखो गाइस। और अभी हमने विंडो बंद करी है और गाइस ये कितने गीले हो रहे हैं। अभी मैं छू के देखो हैंड गीला हो रहा है ना। और गाइस ये देखो विंडो खोल के दिखाओ, ये देखो गाइस ये देखो कितनी बारिश हो रही है। ये देखो गाइस हैंड तो गीला हो रहा है। और हमने विंडो तो बंद कर दी है। और गाइस अभी मैं बाहर जा रहा था तो गाइस मैं जा नहीं पाया क्योंकि बाहर रेन हो रही है और वेदर तो मुझे नहीं मालूम, फिर मैं देखता हूँ गाइस। और आज मैं जब मैं नहाऊंगा तो गाइस नॉर्मल वाटर से नहाऊंगा और ठंडा पानी से नहीं नहा सकता। और गाइस ये देखो मैं बाहर से भी दिखाता हूँ बारिश। गाइस अभी गेट लॉक है, खुली नहीं। और हाँ गाइस इधर तो बहुत रेन हो रही है क्योंकि यहाँ हैदराबाद में रेनी सीजन हो रहा है। तो जिसको भी प्लीज़ मेरी वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और अपने फैमिली के साथ और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। बाय।